हेलो एवरीवन, आई एम तरुण और ये मेरा चैनल है इनक्रेडिबल इन टैटूज एंड ट्रेनिंग। सो आई एम बैक विद अ न्यू टैटू एंड अ न्यू वीडियो। सो आज का जो मेरा टैटू है, बेसिकली एक मैम आई थी हमारे पास जिन्होंने फैदर बर्ड टैटू बनवाया है। साथ में उन्होंने अपना हस्बैंड और अपना इनिशियल भी लिखवाया है उसी के अंदर विद हर्ट। सो फर्दर टैटू मैंने पहले भी किया हुआ है, ये थोड़ा सा अलग है। और फेदर टैटू का मतलब मैंने पहले एक वीडियो में बता रखा है, तो जो लोग नए हैं मैं उनको दोबारा बताता हूँ। जो फेदर टैटू होता है बेसिकली, और बर्ड्स के साथ जो आपका डिस्क्राइब करता है डिफरेंट करेक्टर्स ऑफ बर्ड लाइक फ्रीडम, करेज, ब्रेवरी और ट्रैवल। सो यही कुछ मीनिंग रहता है फेदर टैटू के पीछे। और साथ में उन्होंने अपने हस्बैंड का और अपना इनिशियल डलवाया है विद हर्ट। सो यही मैम का कॉन्सेप्ट रहा है, ये हमने टैटू बनाया है। और आप में से जिसको भी मुझसे टैटू बनवाना हो तो मेरा जो नंबर है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में रहेगा, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर रहेगा और मेरी इंस्टाग्राम आईडी रहेगी, तो आप मुझे वहाँ फॉलो भी कर सकते हैं। सो मैं आपको बता दूँ, जो मेरा स्टूडियो है वो दिल्ली में है, तो जिसको भी टैटू करवाना हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, और आप वीडियो को एंजॉय कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी मिलता हूँ मैं आपको जल्दी किसी नए कॉन्सेप्ट के साथ। बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू। Thank